नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम खजूर के बारे में चर्चा करेंगे। खजूर शरीर में खून की कमी को दूर करने में बहुत ही लाजवाब है। इसके सेवन से शरीर में खूब रक्त बनता है। यह थकावट को दूर करता है तथा शरीर में शक्कर की पूर्ति करता है। खजूर कई गुणों से संपूर्ण तरीके से काफ़ी फायदेमंद है। खांसी के लिए, किसी भी प्रकार की खांसी हो, खजूर, किशमिश, छोटी पीपल, शक्कर, शुद्ध घी और शहद सबका संभाग महीन करके मिला लें। इसकी 20 ग्राम की मात्रा प्रतिदिन सुबह शाम दूध के साथ सेवन करने से साधारण तथा पुरानी खांसी, तपेदिक की खांसी, टीबी की खांसी तथा दमा में लाभ होता है। यदि आपके शरीर में खून की कमी हो तो रक्त वृद्धि के लिए खजूर की गुठली निकालकर 250 ग्राम गूदे को गाय के 80 ग्राम घी में भूनकर हलवा बना लें। इस हलवे का सेवन करने से शरीर में बल तथा रक्त में पर्याप्त वृद्धि होती है। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।